हेलो मिस्टर नौसार, प्लीज पिक अप द कॉल। नौसार जी कोई आपको तहे दिल से याद किए हैं, कृपया करके फ़ोन उठाइए और बात कर लीजिए। प्लीज पिक अप द कॉल मिस्टर नौसार। आपको कोई तहे दिल से याद किए हैं जी, आपके चाहने वाला का कॉल आया है। आप किस काम में व्यस्त हैं मिस्टर नौसार, जल्दी से फ़ोन उठाइए और बात कर लीजिए। हेलो जी, प्लीज पिक अप द कॉल। कोई आपको याद किए हैं, कृपया फ़ोन उठाइए।